नाशिककरांनो तुमच्या घरातील इलेक्ट्रॉनिक वस्तूंसाठी एकच विश्वासाचं ठिकाण वाझट इलेक्ट्रॉनिक्स फॅन असो एलईडी लाइट टीव्ही होम थिएटर वॉटर हीटर किंवा कार स्पीकर सर्व काही मिळवा योग्य दरात आणि विश्वासार्ह सेवेसह पत्ता रामालय हॉस्पिटलच्या बाजूला भगवती मिसळच्या मागे पंचवटी कारंजाजवळ नाशिक संपर्क शहाण्णव एकोणनव्वद अठ्याहत्तर अडुसष्ट सतरा वाझट इलेक्ट्रॉनिक्स गुणवत्ता आणि विश्वासाचं प्रतीक नाशिक मध्ये प्रोग्रेस अलायन्स ची भव्य बिझनेस मीटिंग उद्योजकांना विकासाची नवी दिशा नाशिक शहरातील सिटी सेंटर मॉल रोड परिसरातील हॉटेल फाईव्ह एलिमेंट्स येथे प्रोग्रेस अलायन्सतर्फे आयोजित बिझनेस मेगा मीटिंग उत्साहपूर्ण वातावरणात संपन्न झाली सकाळी साडेसात ते दहा या वेळेत पार पडलेल्या या बैठकीस शहरासह राज्यभरातील उद्योजकांची लक्षणीय उपस्थिती होती ही बैठक केवळ औपचारिक कार्यक्रम नसून उद्योजकांसाठी ग्रोथ डिसिजन मुवमेंट ठरली व्यवसाय विस्तार नवीन स्टार्टअपची सुरुवात तसेच व्यवस्थापन कौशल्य अधिक प्रभावी करण्याच्या दृष्टीने या सत्रात मार्गदर्शन करण्यात आले स्पष्ट व्यावसायिक दिशा मजबूत नेटवर्किंग प्रत्यक्ष व्यवसाय संधी आणि प्रॅक्टिकल लर्निंग यावर विशेष भर देण्यात आला प्रोग्रेस अलायन्सचे राज्यभर पाच हजारहून अधिक सदस्य कार्यरत असून टीम एक्सपॅन्शन सेल्स वाढ आणि बिझनेस ग्रोथ या विषयावर सखोल मार्गदर्शन करण्यात आले उपस्थितांना प्रत्यक्ष अनुभवांद्वारे यशस्वी नेटवर्किंग आणि योग्य नियोजनाचे महत्त्व पटवून देण्यात आले अलायन्स ग्रोथ पार्टनर राहुल गवते यांनी आपल्या प्रभावी संवादातून उद्योजकांना व्यवसायातील नवी संधी ओळखण्याचे ध्येय निश्चित करण्याचे आणि सातत्यपूर्ण प्रयत्नांचे महत्त्व अधोरेखित केलं त्यांच्या मार्गदर्शनामुळे उपस्थितांमध्ये सकारात्मक ऊर्जा आणि आत्मविश्वास निर्माण झाल्याचे दिसून आले कार्यक्रमाचे नियोजन व समन्वय जागृती बाठिया यांनी उत्कृष्टरित्या सांभाळले संपूर्ण कार्यक्रम शिस्तबद्ध व प्रेरणादायी वातावरणात पार पडला सहभागी सदस्यांनी पुढील उपक्रमांमध्येही सक्रिय सहभाग नोंदवण्याचा निर्धार व्यक्त केला कार्यक्रमादरम्यान संघटनेची मूलभूत तत्वे इंटिग्रिटी ऑथेंटिसिटी कमिटमेंट आणि स्टँड फॉर अदर्स यावरही सविस्तर मार्गदर्शन करण्यात आले प्रामाणिकपणा पारदर्शकता स्वतःची ओळख जपणे प्रति कटिबद्धता आणि इतरांसाठी ठामपणे उभे राहण्याची भूमिका या मूल्यांमुळे संघटनेची ओळख अधिक दृढ होत असल्याचा संदेश देण्यात आला या बिझनेस मिटिंगमुळे नाशिकमधील उद्योजकतेला नवसंजीवनी मिळाली असून भविष्यात अधिक व्यापक स्तरावर टीम विस्तार व व्यवसाय वृद्धींचे उद्दिष्ट निश्चित करण्यात आले आहे प्रोग्रेस अलायन्स की शुरुआत दिसंबर 2014 में हुई सूरत शहर से और इसका मुख्य उद्देश्य छोटे और मध्यम वर्ग के जो एंटरप्रेनर है जो बिजनेसमैन है उनके साथ मिल ग्रोइंग टुगेदर का संदर्भ को सार्थक करना जैसे हमारे प्रधानमंत्री जी श्री हमेशा बोलते हैं सबका साथ सबका विकास उसी उद्देश्य को हम लोग सार्थक कर सार्थक कर रहे हैं छोटे और मध्यम वर्ग का एक ग्रुप बना रहे हैं इस ग्रुप में अभी तक पचपन से अधिक लोग जुड़ चुके हैं और इस ग्रुप से हम लोग एक दूसरे को साथ सपोर्ट देके सबका ग्रोथ होगा इस उद्देश्य से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं 5000 से अधिक सदस्य यहाँ आपने जुड़े सफलता के पीछे बड़ा कारण क्या है क्या कहें हाँ इसके सफलता के पीछे सबसे बड़ा जो कारण है ये संस्था नॉन प्रॉफिट मोटिव ऑर्गेनाइजेशन है यानी कि मैं और मेरे जैसे ढाई 300 लोग हैं जो खुद का व्यक्तिगत समय दे रहे हैं खुद का पर्सनल समय देते हैं और उन्हें कोई भी प्रकार का मॉनिटरी बेनिफिट नहीं होता है फिर भी वो कंट्रीब्यूशन के भावना से ये संस्था में कार्यरत है और यही इस यह संस्था की सबसे बड़ी ब्यूटी है।, बिजनेस में के से, से क्या है उनको छोटे छोटे विषय को समझने का मौका मिलता है जैसे टाइम मैनेजमेंट टास्क मैनेजमेंट टीम को कैसे संभालना परिवार के साथ कैसे जिंदगी जीना के साथ और बेस्ट तरीके से कैसे काम लेना ऐसे सारे विषयों पे इन मीटिंगों में बातचीत होती है जो छोटे और मध्यम वर्ग के लोग सीखते हैं और उनके बिजनेस में ग्रोथ करते हैं के लिए सबसे क्या है, क्या उनके साथ अच्छा रिश्ता निभाया जाए उनको भी परिवार के लेवल का दर्जा दिया जाए ताकि वो व्यक्ति को कंपनी में आने के बाद ऐसा फीलिंग हो कि ये मेरा परिवार है ये मेरा काम है ये एक बहुत बेहतर तरीका होता है टीम के साथ काम करने का और दूसरा सेल्स का जो होता है तो सेल्स में बहुत सारे तरीके होते हैं जो प्रोग्रेस अलायंस में हम लोग सीखते हैं और सिखाते हैं जिससे सेल्स ग्रोथ भी होता है जो लोग नया व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं उन्हें आप क्या सलाह देंगे नया व्यवसाय शुरू करने वाले को अगर प्रोग्रेस अलायंस सलाह देगा तो दो पांच सलाह है एक तो अगर आप नया व्यवसाय कर रहे हो तो कोई अनुभवी व्यक्ति आपके साथ रखिए जो आपको गाइड करेगा और आपको आगे का मार्गदर्शन करेगा दूसरी सलाह देंगे कि आप इन्वेस्टमेंट को स्लॉट में करिए जैसे पहले साल एक इन्वेस्टमेंट करिए दूसरे साल इन्वेस्टमेंट करिए खर्चे पे कंट्रोल रखिए बहुत ज्यादा शोबाजी की चीज़ें ना खरीदे ये बहुत सारी चीजें प्रोग्रेस अलाइंस हमें सिखाता है कि शुरुआती तौर पे इसका ध्यान रखा जाए नासिक जैसे शहर में बिजनेस ग्रोथ की कौन कौन सी बड़ी संभावनाएं है क्या कहेंगे नासिक जो है अभी जैसे कि हम लोग देख रहे हैं कि आने वाले समय में कुम्भया होने जा रहा है और इसके लिए महाराष्ट्र गवर्नमेंट और भारत सरकार भी बहुत अलग अलग तरीके से प्रयास कर रही है तो एंटरप्रेनर के लिए ये बहुत बड़ी संभावना है कि यहाँ पे एक्सपोनेंशियल ग्रोथ होंगे पॉपुलेशन आप देख लो दिन प्रतिदिन बढ़ रहे हैं जिससे और बिजनेस की संभावनाएं बढ़ जाती है तो ये बहुत ही बड़ा और बहुत अच्छा अवसर है नासिक के आने वाले पंद्रह बीस पच्चीस साल में बहुत ही अच्छा फ्यूचर देखा जाएगा जाते जाते युवा वर्ग को आप क्या सलाह देना चाहेंगे युवा वर्ग को ये सलाह दूंगा मैं और प्रोग्रेस एलाइंस भी हमें यह सिखाता है कि बिजनेस के साथ साथ परिवार का भी ध्यान रखें बिज़नेस के साथ-साथ रिश्तों का भी ध्यान रखिए सोशल मीडिया में से कुछ समय निकाल के परिवार के साथ दोस्तों के साथ बिताइए और पैसे कमाने के साथ-साथ रिश्तों को भी उतना ही महत्व दिया जाए जिससे हम लोग हमारे रिश्ते को भी सार्थक कर पाएंगे नमस्कार माजीनाव जागृती प्रकाश बांठिया आहे आजचा जो हा प्रोग्रेस अलायंसचा प्रोग्राम झालेला आहे हा व्यवसायकांचा 360 डिग्रीवर आपण कशा पद्धतीने काम करू शकतो आणि यांना आपण कसे पुढे घेऊन जाऊ शकतो यांच्या व्यवसायामधील जितके पण अडथळे आहेत ते कशा पद्धतीने पार पडू शकतात आणि आयुष्याचा एक व्यावसायिक जो आहे तो संपूर्ण पद्धतीने तीनशे साठ डिग्री त्याच्या आयुष्यामध्ये आनंद सुख समाधान कसं येऊ शकेल त्याच्यासाठी म्हणून प्रोग्रेस अलायन्सची ही नाशिकमधली आजची मेगा मीटिंग झालेली आहे आणि खूप यशस्वी पद्धतीने झालेली आहे आणि भरपूर लोकांनी इथे साथ दिलेला आहे आणि ह्या संस्थेमध्ये आत्ता नाशिकमध्ये जे आहे ते शंभर लोक शंभर व्यावसायिक जॉईन झालेले आहेत आणि आजच्या या संस्थेमध्ये भरपूर गेस्टसुद्धा आपले आलेले होते तर मी या सगळ्यांचं उत्स्फूर्तपणे धन्यवाद देते आणि जिस ज्या पद्धति ने संस्थेला मार्गदर्शन अन सपोर्ट साथ मिलते तो है तीन धन्यवाद देते थैंक यू सो मच नमस्ते मेरा नाम विकास दरा है मैं प्रोग्रेस अलायंस में पिछले छः महीने से जुड़ा हुआ हूँ मैंने जो मेरे बिजनेस में ग्रोथ की है वो सिर्फ प्रोग्रेस अलायंस की वजह से की है जो इस महीने इस साल का मेरा टारगेट था वो मैंने ऑलरेडी दो महीने पहले ही कंप्लीट कर किया है और एक नया बिजनेस भी आइडिया जो है ये भी मुझे आ, प्रोग्रेस अलायंस से ही मिली है कि जिसका मिशन और विजन जो है वो तो हम लोगों ने बहुत बड़ा विज़न रखा है ये चीज़ें मुझे यहाँ से सीखने मिली है रिलेशनशिप में मैंने 360 डिग्री में रिलेशन को बेहतर बनाने की कोशिश में लगा हुआ हूँ और एक हमेशा करता रहूँगा यही मुझे प्रोग्रेस अलायंस से सीखने मिला है थैंक यू प्रोग्रेस अलायंस का माझे नाव संपत जाधव माझ्या फर्मचं नाव आहे एस एस जी ग्रुप बिल्डर्स अँड लँड डेव्हलपर्स माझ्या ऑफिस पंचवटीमध्ये आहे मी कंट्रक्शनमध्ये आणि रिअल इस्टेटमध्ये काम करतो आणि पोगेस अलायन्समध्ये मी दोन वर्षापासून जॉईन आहे आणि पोग्स अलायन्समध्ये सेल्फ टीम स्टाफ मॅनेजमेंट आणि प्रॉफिट मॅनेजमेंट हे सगळ्या काही गोष्टी शिकवल्या जातात आणि आज मेगा मिटिंग असल्यामुळे आज शंभर ते दीडशे आमचे टोटल गेस्ट होते आणि मेंबर्स पण होते

ये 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 तो मैंने नहीं था। देखा भी तो, देखे भी देखे भी। तो, भी तो ये भी मैंने सोचा नहीं नहीं अभी शायद भी काम मैं पता परफेक्शन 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 पीछे होना होना चाहिए चाहिए लोगों को चैलेंज आता है भाई तो तकिया तो तो उसको सब परफेक्ट तो का ऐसा मुड़ा हुआ भी नहीं लेकिन मैं तुमको परफेक्शन जो है ना वो आपको धीरे धीरे नॉर्मल होना पड़ेगा समझना पड़ेगा कि आप जो परफेक्शन में जिंदगी जी रहे हो सब लोग परफेक्शन वाले आपको नहीं मिलेंगे और नहीं मिलेंगे उसमें आपकी परेशानियां बनी रहेगी इसलिए उसमें आपको लिबरल लेना पड़ेगा बात जोड़ करना पड़ेगा कि ठीक है मैं हंड्रेड मेरे को हंड्रेड परसेंट आता है कोई नब्बे टका करा वो भी ओके है और 10% टका कुछ उसको सिखाइए क्योंकि आप परफेक्शन के चक्कर में आप लोगों को भी गवा रहे हो लोग आके दिखते नहीं तो है मेरा एक दोस्त है बिल्डर है इतना परेशान है ना हर बार यार स्टाफ नहीं, नहीं मिलता मैं उसको बोलता हूँ उसका कॉन्ट्रेक्टर भी ऐसा तो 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 खड़े रहता है अरे तू ही मांग तो तू ही मांग ले उसको नहीं समझ में आ रहा है वो उसके परफेक्शन के चक्कर में उससे लोग भाग जाते हैं फिर क्योंकि सबको परफेक्ट काम करना नहीं आता है जैसा काम करना था है, वो उसी में ही तुमको आदमी को चलाना पड़ेगा उसको जितना आता है स्वीकार का भाव रखे और उसको ट्रेन करते जाइए इतना ही मसला है हम लोग इसको परफेक्शन के चक्कर में एकदम सचोट चाहिए ऐसे ही होना चाहिए फिर परेशान रहो आदमी नहीं मिलेंगे सर्वे मी स्पोर्ट टीचर है मजा गेम देखा। मी घरच्या विचार करायला पाहिजे पण मी बोलतोय दैनंदिन पैसे पाहिजे ते मिळत नाही पूर्ण करू शकतो आणि आपल्या वैयक्तिक पण गरजा पूर्ण करू शकतो आणि त्यामुळे आपल्याला बिझनेस मध्ये ज्या ग्रोथ करता येईल ते मला सांगायचे सही थी जॉब आयी है फिर भी ये तो आता है ना जॉब करता है का बिजनेस करता है तो हो नहीं बंद अच्छा लोगों बंद करता है अच्छा फैमिली चीफ एक्सपेक्टेशन बोलना कर रहा है ओ तो ये तो नहीं बैलेंस करा होगा फिर भी आता है इंसाइड फिलाई फिलाई मतलब बहुत बार तो सकारात्मक आपसे शिंगे �

तो वो एक्सेस टाइम में हम एक्सेल क्या कर सकते हैं, चाहे वो बिजनेस मेटर है या कम्युनिकेशन टाइम में आ रहा है, वो हम यहाँ से सीखेंगे। परफेक्ट। मास्टर मी सुनीत जी से। सुनीत जी मुझे बातें कोई भी जैसे उनके मसाले वाला या चटनी या फलेस या फिर ऊपर से खालावने, ये अंकल आजी बैंगलूर में जैसे कि आपन मीट है या आज भी लोग बिजनेस कर रहे हैं अगर कोई लोग या जैसे तुम्हारे एक अरिप्रां आंगुओ वगैरह के इतने चले गए चीनीज़ को भी कहाँ कहाँ पर तारा बने तो कौन-कौन तेरे भी यहाँ पे लापूड़ाई से मार्केट में इसमें पास पर्फेक्ट इस बारे में थोड़ा सा इंफोर्मेशन दीजिए और

तो हो सोचता हूँ कि वो पढ़ाई करे और इसका जो मेरा छोटा भाई है बिजनेस में मेरे साथ है और वो जितना इमोशनल नहीं करता राइट right. तो उसने उसका इमोशनल बनना चाहिए और सोच रहा हूँ कि उसके जो लड़कियों हैं उन्हें भी बिजनेस में मार्क बनाएं परफेक्ट ओके आई प्रोफेशनल स्टेटमेंट निर्णय लेने क तो सबसे पहले तो मैं एक कहना चाहूंगी मेरा जो बच्चा है तो उसकी हैंडराइटिंग में इम्प्रूवमेंट हो वो अच्छे से कम्युनिकेट करे और और एक बात है ये कि वो अपना खुद का काम खुद से करे ये मैं उससे बताना चाहती हूँ और दूसरी बात है जो मेरे पास जो क्लाइंट आते हैं कस्टमर्स आते हैं तो मैं रेमेडी देती हूँ तो वो अच्छे से करे और उनकी लाइफ में भी वो बदलाव आ जाए जिससे पेरेंट्स आते हैं चाइल्ड को लेकर प्रॉब्लम्स को ले तो उनके ना ना था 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 तो भी पूरे लाइफ में बदलाव आ जाएंगे वो अच्छे ना चाहते हैं ये लोग ऊपर में काम में ना चाहते हैं बढ़िया बढ़िया तो के लिए और, तो और स्टडी में पोलाइटनेस में सिखाया जाए और उसके ऊपर डेली अपना कुछ ना ता, कुछ एक टॉपिक पे बात किया जाए बच्चों में पोलाइटनेस आनी चाहिए हां ये आप चाहते हो ओके धन्यवाद मी खूप खूप ऋणी आहे नेहमीच मला एक चांगल्या विजयांनी आणि पुढील प्रवासासाठी मदत केली आम्ही दोघं मिळून एक सिमेंटचा बिझनेस करतो आत्ताच्या कंडिशनला आम्ही दोन हजार ते तीन हजार चारचा महिन्याचा बिझनेस करतो तर मी माझ्या भावासाठी एक स्वप्न आहे की आम्हाला मंथली दहा हजार तारापर्यंत पोहोचायचं आहे आणि त्याच्यासाठी मी माझं सर्वस्व द्यायला तयार आहे आणि माझी इच्छा आहे की म्हणजे मी जोपर्यंत आहे

आचरण आप लोगों को कैसे कैसे आप अपने रखते हो लगते जो एक जरूरी है इतने फॉर अदर्स तो ये इस काम करेगा तो ट्रांसफॉर्मेशन इन सेल ब्रेक सर्कल एंड फैमिली तो सॉफ्टवेयर कंपनी फॉर माय सर कैपेसिटी ऑफ 2000 टू 3000 पीपल जो हमने नया बिजनेस सभी लॉन्च किया है उसके लिए आईपीओ लाना है बाय 2031

लक्षात ठेवा भंडारी कार डेकोर्स, कार कारडे पासून ते अँड्रॉइड सिस्टीम पर्यंत हेडलाइट मॅटिंग सिरॅमिक कोटिंग सन कंट्रोल ऑडिओ व्हिडिओ सिस्टेम व्हील्स सगळं काही एकाच छताखाली बेस्ट टॉप अपग्रेडेशन साठी फक्त भंडारी कार डेकोर्स ठिकाण वज्र कॅपिटल शिंगाडा तलाव नाशिक संपर्क अठ्ठ्याण्णव बावीस सत्तेचाळीस छप्पन अठ्याहत्तर भंडारी कार डेकोर्स विश्वासाचं नाव दर्जेदार कार ॲक्सेसरीजचं ठिकाण